अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। आज का मौसम बहुत ज़बरदस्त था, बहुत तेज़ बारिश भी हो रही थी और फिर काफ़ी ज़्यादा सर्द मौसम हो गया था यहाँ पे। तो आमतौर पे वैसे तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, 55 50 56 तक टेम्परेचर रहता है। तो वैसे यहाँ पे भी काफ़ी मौसम चेंज होने लग गया है, तो पानी भी काफ़ी ज़्यादा हो गया था रोड्स पे। आई थिंक यहाँ पे सीवरेज का सिस्टम जो है ना वो नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मौसम तो इतना सर्द होता ही नहीं था और ना ही यहाँ पे इतनी बारिशें होती थी, तो रिक्वायर्ड ही नहीं, ज़रूरत ही नहीं थी आई थिंक इनको, इसीलिए शायद इन्होंने ये सिस्टम 2 दिन बाद तकरीबन पानी जो है ना ये इन्होंने क्लियर किया था। एंड ये 2 दिन बाद की वीडियो है। डिनर बना रही थी मैं आज डिनर में सिंपली चिकन पुलाव बना रही थी, लेकिन बच्चे कह रहे थे कि उन्हें आलू खाने हैं। छोटे को बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा चलें चिकन में आलू भी ऐड कर देती हूँ। और आज वैसे भी इन्होंने एग नहीं खा अंडा नहीं खाए थे ब्रेकफास्ट में, तो मैंने सोचा चले अंडे भी बॉईल करके इसमें ऐड कर देती हूँ। एक नई किस्म का ही चिकन एग टाटो पुलाव बन जाएगा। बच्चों को वैसे भी ना अंडे और आलू आलू स्पेशली हर बच्चे को ही बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। तो अगर आप भी बनाना चाहें चिकन पुलाव तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। आप एक बाउल पानी में 1 टेबलस्पून सिरका विनेगर ऐड करके चिकन को थोड़ी देर के लिए रख दें, तो चिकन बिल्कुल साफ़ हो जाता है। जो भी इसमें ब्लड वगैरह होता है निकल जाता है, ज़्यादा साफ़ करने की मेहनत की ज़रूरत नहीं हो लगती है। क्योंकि सम टाइम ऐसा होता है कि चिकन की जो बोटियाँ होती हैं उनके अंदर ब्लड जो है ना वो जम जाता है, तो वो निकलता नहीं है, फिर बहुत मुश्किल होती है। तो इस तरह से वो ना खुद ब खुद जो है ना साफ़ हो जाता है। तो ये सिंपली चिकन पुलाव था। सिंपल ही आप इसमें जो भी ऐड होते हैं स्पाइसेस, अनियन, जिंजर गार्लिक पेस्ट, टमाटो पेस्ट वगैरह ऐड करना है, नमक मिर्च मसाला जस्ट सिंपली। और चिकन इसमें ऐड करके फिर इसको अच्छे से भून लेंगे। इसमें साथ ही आलू भी ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे, जो सिंपली चिकन पुलाव के लिए करते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड किया है, करी पत्ता, लाइक ज़ीरा वगैरह। आपको जो ज़रूरत हो आप ऐड कर सकते हैं। और मैंने 4 एग्स जो थे ना, 4 अंडे मैंने बॉईल कर लिए थे। और जो थी ना स्पेस की काफ़ी मुश्किल थी, मेरे पास एक बड़ा पतीला नहीं है। मैंने एक नॉन स्टिक का सेट लिया था, उसमें तकरीबन ये सबसे बड़ा था पतीला। तो उसमें भी मुझे लग रहा था कि ना चावल ऐड करेंगे जब तो उसमें काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि फिर चावल भी अच्छे से फूलते नहीं हैं और कच्चापन भी रह जाता है उसमें। तो इसलिए फिर मैंने 2 पतीलों में पार्टीशन कर दी थी इनकी, ताकि जो चावल अच्छे से जो है ना पकते हैं। तो मैंने सिर्फ ऊपर से ही जो है ना ज़र्दा कलर, ऊपर से जो है ना ज़र्दा कलर जो है ना स्प्रिंकल कर दिया था, ग्रीन चिली ऐड कर दी थी। ग्रीन चिली से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें मैंने जो थे ना वो ऐड कर दिए थे फिर बाद में एग्स। असल में मेरे हस्बैंड जो थे ना वो फिर अक्सर मेरे साथ हेल्प कर देते हैं जब ज़रूरत हो। मैं काफ़ी ज़्यादा थक जाती हूँ, तो घर के ज़ाहिर है काम है, यहाँ पे तो मेड भी आपको नहीं मिलती है, क्योंकि आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं मेड। तो सब काम जो होते हैं वो फिर खुद अकेले देखने पड़ते हैं। माशाल्लाह से 4 बच्चे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। बच्चे तो आजकल वैसे भी बहुत तंग करते हैं। तो खैर ये तो बहुत लंबा टॉपिक हो जाता है, जितनी बातें की जाए इस बारे में तो वो कम ही होती हैं। तो हमारा जो चिकन पुलाव था वो रेडी हो गया था और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। बच्चों ने भी बहुत पसंद किया था। आलू वाले बच्चे तो बहुत खुश थे ना, कसम से। जी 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 मेरी अम्मी जी। बहुत शरारती, कसम से बहुत शरारतें करते हैं, बहुत ही प्यारे भी लगते हैं छोटे छोटे से शरारतें करते हुए। तो काफ़ी दिन से ये कह रहे थे, हम तो यूजुअली जाते थे यहाँ पे पार्क में ही, सिंपल पार्क है, बच्चे वहाँ पे खेल लेते थे, मस्ती कर लेते थे। लेकिन काफ़ी दिन से ना ये ज़िद कर रहे थे, इंसिस्ट कर रहे थे कि हमें ना लेके चलें पार्क में, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना झूले भी हों, एक्टिविटी हो जाए हमारी। तो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि यहाँ से काफ़ी दूर है, एक पार्क है, तो चलें वहाँ विज़िट करते हैं, चलते हैं बच्चों को लेके। तो कसम से मैं सुन के ही थक जाती थी। ये ज़ाहिर है घर के काम से काफ़ी ज़्यादा थक जाता है इंसान,
तो मेरा माइंड नहीं बनता था जाने का। तो रिसेंटली ही हम जो थे ना, फाइनली जो है ना प्लान बन गया जाने का। उन्होंने मुझे इंसिस्ट कर लिया, तो मैंने कहा चलो चलते हैं। बच्चों की खुशी के लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है। तो हम जो थे पार्क जा रहे थे। हम यहाँ पार्क आ गए थे और बच्चे काफ़ी ज़्यादा खुश थे। यहाँ पे एक्टिविटी थी उनके लिए, यहाँ पे स्लाइड्स थी और यहाँ पे स्विमिंग झूल पींगे भी थी बच्चों के लिए। यहाँ पे काफ़ी ना अच्छा सा, बहुत अच्छा पार्क है। यहाँ पे उन्होंने नीचे बिल्कुल रेत जो है ना वो डाली हुई थी। रात के टाइम ये है कि फिर ज़रा ठंडा हो जाता। वैसे भी आजकल मौसम ठंडा है कुछ बनिस्बत यहाँ पे जितनी गर्मी होती शदीद, झूले भी गर्म हो जाते हैं ज़ाहिर है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे और इसे इतनी प्रॉब्लम हो रही थी, कह रहा था मिट्टी है, कपड़े गंदे हो रहे हैं, मेरे हाथ गंदे हो रहे हैं। कसम से जितना छोटे बच्चे होते हैं ना उतने ही इनके नखरे इतने हैं कि बस हम हमारे टाइम पे तो कसम से जहाँ पे मामा ने 2 लगा के बिठा दिए ना वहाँ से बच्चा नहीं हिलता था। और ये आप इसको जितना मर्ज़ी बच्चों को कह लें, इन्होंने अपनी मर्ज़ी करनी है। लोग यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।